मेरा सवाल विक्रांत सर से है। सर रिसेंटली मैंने आपका पहले इंटरव्यू देखा था, वो बाबर के लिए था। तो ये था कि आपने कहा था कि बाबर इनको एक ही प्लेयर मिला हुआ, ये नहीं कि कदर नहीं करते। तो अगर बाबर इंडिया से होते तो उनको भी इसी तरह ट्रीट किया जाता जैसे यहाँ पर पाकिस्तान में किया जा रहा है। यार देखो, विराट ने भी बीच में रन्स नहीं बनाए, रोहित शर्मा ने बीच में रन्स नहीं बनाए, धोनी ने भी बीच में रन्स नहीं बनाए थे, बट शायद उनको माँ बहन की गालियाँ नहीं दी जाती।